ये 40 mm का ऑटो फीड ड्रिलिंग मशीन है। इसमें हम आधे से लेके पौने का 1 का 1.5 का सब ड्रिल मशीन बनाते हैं। 13 mm, 20 mm, 25 mm ये सब ऑटो फीड सीरीज़ है। इसमें ये वाला 1.5 इंच का मॉडल है। इसका पूरा वर्किंग देखते हैं, ये कैसे काम करता है मशीन। ये स्पिंडल अप डाउन 10 इंच तक का होता है। ये हमारा पैनल है। इसमें पहला ये MCB है ऑन ऑफ के लिए, बाद में स्टार्ट और स्टॉप के बटन दिए हुए हैं। ये स्पिंडल अप डाउन का स्टार्ट स्टॉप का बटन है। बाद में अप डाउन के लिए स्पिंडल अप डाउन सेट करने के लिए अप और डाउन का बटन है। ये अभी डाउन हो रहा है। ये पुश टाइप बटन है, जब तक आप उसका प्रेस करते रहोगे तभी ये ऑपरेशन काम करेगा। ये एक बार डेटा सेट करने के लिए है। अभी हमने मैनुअल मोड पे सेट किया है। एक बार मैनुअल में हम ये सेट कर ले पूरा डेटा, उसके बाद ऑटो बटन में जाके पूरा प्रोडक्शन चालू करना है। अभी पूरा डेटा हमने सेट कर लिया है। इसके बाद हम पूरा ऑटो में जाएंगे। ये इसमें 4 स्टेप में अप डाउन होगा, फास्ट डाउन, स्लो डाउन और थर्ड फास्ट और थर्ड स्लो है। इसमें अप डाउन का 20 mm से लेके 250 mm तक का पूरा स्पिंडल का चार्ट दिया हुआ है। इसमें पहला 20 mm है वो 25% की स्पीड से चलेगा, बाद में थोड़ा स्पीड बढ़ेगा, उसके बाद वापस कम होगा। ये उस हिसाब से लाइव इसका वर्किंग डेमो देखते हैं। और जैसे ही वो फुल डेप्थ पे आएगा या आपने जितनी सेट की है वो डेप्थ पे आएगा तो ऑटो रिवर्स हो जाएगा, ऑटो अप डाउन अप हो जाएगा। निलेश भाई, हाँ,